ये देखिए भाई, पिटे भाई से कबूतर लड़ा था, पिटे भाई की दूसरी छत से। ये देखिए पिटे भाई के 2 कबूतर बैठ गए, एक ये बैठ गया है, एक ये लाल लपता। अकेले हैं भाई तो एक ही पकड़ पाएंगे। देखिए ये पकड़ के दिखाते हैं आपको। आओ आओ आओ। ये देखिए छक्का, ये भी पकड़ते हैं। देखिए ऊपर बैठ गया। आओ, ये देखिए पकड़ लिया भाई, ये छक्का लगा दिया भाई, शिकार हो गया बेटे भाई का। ये देखिए।